एकदम लूज रखिएगा, हल्का सा छोड़िएगा, मुंह खोलिएगा ना। हाँ बस ठीक है। रुकिए रुकिए उससे हल्का सा मुंह खोलिए, ठीक है, मुंह खोलिए। एकदम हल्का सा मुंह खोलिए। मुंह खोलिए, मुंह खोलिए, मुंह खोलिए। अब देखिए लूज, ठीक है। लूज लूज लूज, ठीक है, ठीक, लूज, बिल्कुल लूज, दूर रखिएगा, ठीक है, ठीक है। आगे प्रेस करेंगे, ये है, ये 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 है, मतलब एसिडिटी आपको होता है, एसिडिटी होता है ना, गैस, हाँ? ये एसिडिटी गैस का प्रॉब्लम, अगर इधर प्रॉब्लम हो तो मतलब कब्जियत का प्रॉब्लम होता है। तो हम लोग इसको सेट करेंगे, देखिए बिल्कुल नॉर्मल रखिएगा प्लेट, है ना, बिल्कुल लूज लूज, बिल्कुल ढीला, बिल्कुल ढीला से रिलैक्स।